Hello everyone, welcome back to my channel. So let's make काढ़ा with me today. मुझे काफ़ी दिनों से बहुत कफ हो रखा था, तो मम्मी मुझे बहुत दिनों से बोल रही थी कि काढ़ा बना के पी ले, बट मैं उसको बस आलस के चक्कर में बना ही नहीं रही थी। बट फाइनली आज मैंने बना लिया काढ़ा। एंड इसको जस्ट कुछ नहीं करना होता है, 1 चम्मच काढ़ा डालना होता है एंड पानी को बॉईल करना होता है जब तक उसकी क्वांटिटी जो है वो एकदम रिड्यूस ना हो जाए, हाफ़। एंड इसको पीने के बाद मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो यार इसके थोड़ी देर बाद ही मैंने फिर अपने यूटेंसिल्स वॉश कर लिए थे। एंड यस दैट्स इट फॉर दिस वीडियो। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।